हेलो फ्रेंड्स, मैंने आज एक कीबोर्ड ख़रीदा है और उसका नाम है लैब केयर कीबोर्ड। और ये बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है। और ये देखिए, इसका बॉक्स जो है, इसका बॉक्स मैंने, ये यूएसबी कीबोर्ड है। मैंने अभी अभी ख़रीदा है इसे और ये ऐसे ही था। ये बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है और ये अभी मुझे खोलना पड़ेगा इसे। देखिए, मैं खोल रहा हूँ इसे। ये चिपका हुआ है, मैं इसे खोल रहा हूँ। और इसे अगर आप इसका पीछे वाला का पीस देखना चाहते हैं तो देखिए, यहाँ पे इस तरफ है आपका मल्टीमीडिया कीबोर्ड है, इलेक्ट्रिसिटी सिंप्लीफिकेशन के बारे में लिखा हुआ है। और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही बढ़िया है। और हाँ, और इधर देखिए, इधर इसका क्यूआर कोड भी है। आप इसे चाहे तो स्कैन करके जान सकते हैं। और इधर यहाँ पे है आपकी थोड़ा कस्टमर केयर की नंबर है। आप यहाँ पे फ़ोन करके भी इसका वारंटी फ़ोन करके जान सकते हैं। और ये अगर मैं इसे खोलूँगा तो ऐसे लगेगा कीबोर्ड। और यहाँ पे देखिए, ऑल इन ईयर 12 मंथ्स वारंटी, ये 1 साल का वारंटी दिया हुआ है। ये पे आप दुकान में मिल जाएगा आपको इसको। यूएसबी कीबोर्ड देखिए, और मैं अभी इसे खोलने वाला हूँ, ध्यान से देखिए। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अच्छे लगी या फिर बुरे, आप मुझे बताइएगा कैसी लगी। तो वे ठीक है, मैं इसे खोल रहा हूँ, देखिए। वाओ, कूल, बहुत बढ़िया, क्या बात है। ठीक है, इसे बाहर निकलते हैं अब। ये इतना हैवी भी नहीं है, ये लाइट कीबोर्ड है। मैं इसे हटा देता हूँ ऐसे। इसके अंदर और कुछ नहीं मिला है। देखिए, ये पर कीबोर्ड है। ये बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है। इसका कीज़ भी बहुत ही सॉफ्ट है। देखिए, मैंने इसे दबा रहा हूँ बहुत ही आसानी से। और इसका F1 F2 F3 ये सब स्विच बहुत ही बढ़िया है। और इसका जो अलग स्विच है, अलग तरीके की, देखिए, नाइट मोड है, कैलकुलेटर स्विच है। और देखिए, ये पे नाइट मोड या फिर लॉक स्क्रीन का भी है, क्योंकि ये कीबोर्ड हम मोबाइल पे भी यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल या फिर टैबलेट या फिर कंप्यूटर में तो यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया है। और यहाँ पे इधर देखिए, नंबर कीपैड है। यहाँ पे प्लस माइनस, और ये बहुत ही बढ़िया है। ये कुछ कहने की बात ही नहीं रही। यहाँ पे नंबर लॉक देखिए, बहुत ही आसानी से टाइप हो रहा है। और देखिए, सच में कूल। देखिए, मैं दबाने की कोशिश कर रहा हूँ। बढ़िया, बहुत बढ़िया, वाह, बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है। कुछ ज़्यादा ही कीज़ मिलते रहता है हमें। एंटर की स्पेस करो तो सब समझ में आ जाता है। एंटर की स्पेस बटन, ये देखिए, मैं बस कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, बहुत ही बढ़िया है, वाह, कूल कूल, बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है ये, बहुत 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 बढ़िया। सच में नाइस। आप समझ सकते हैं इसकी साउंड, आसानी से समझ जाते हैं। ये गेमिंग के लिए भी आसान होगा। ये आसानी में खेल सकते हो, पेज अप पेज डाउन, बहुत ही बढ़िया। मतलब देखिए, स्क्रीनशॉट का बटन है और भी बहुत सारे बटन है। स्क्रॉल लॉक, पुश पुश बक। और ये पे नंबर लॉक का ये है, ये नंबर लॉक का लाइट है, कैप्स लॉक का लाइट है। बहुत ही बढ़िया, नाइस। कैसी लगी ये वीडियो ज़रूर बताना। सच में ये बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है। आप चाहे तो इसे खरीद सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, कूल, नाइस, बहुत अच्छे। और अगर आप इसके यूएसबी को देखना चाहते हैं तो ये देखिए, इधर यूएसबी है। मेरा मतलब है कि हाँ, यूएसबी है। मैं इसे खोल के दिखा देता हूँ।
थोड़ा टाइम लगेगा खोलने में। ज़रा वेट कीजिए, ये बहुत ही सख्त है। इंतज़ार कीजिए, मैं खोल रहा हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये बहुत ही ओके, खोलते हैं। और हम लाइक करना मत भूलिएगा। कैसी लगी ये वीडियो? मुझे तो इस कीबोर्ड बहुत ही अच्छी लगी, बहुत ही अच्छा, बहुत अच्छा। नाइस। खुल जा खुल जा। अरे ये खुलता क्यों नहीं? हाँ, खुल गई। देखिए, ये बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है। और इसका तार भी बहुत ही लॉन्ग है, बहुत ही लॉन्ग है। मैं इसे दिखा देता हूँ कि कितना लॉन्ग है ये, असल में बहुत ही लॉन्ग है। वैसे देखिए कितना लॉन्ग है। मैं इसे एक पाक घुमा के भी ले आ सकता हूँ। देखिए, इधर से घुमा के ले आया, और इधर यहाँ पे, और इधर ऐसे आ गया। देखा कितना बड़ा है, बहुत ही बड़ा है, बहुत ही बढ़िया। और इसके नीचे वो स्टैंड भी है ऊंचा करने के लिए, वो भी बढ़िया है सच में। नाइस, बिल्कुल, बहुत अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल नाइस। ये इसका तार बहुत ही अच्छा है, इसका USB केबल सच में। इसका देखिए कैसे मैं टाइप कर रहा हूँ, बहुत स्पीड हो रहा है। हाँ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। आप भी इसे खरीदें, बहुत अच्छे है। ये लैप केयर का कीबोर्ड है, ये बहुत ही अच्छा है। 1 साल का वारंटी मिल जाता है, और साथ में और भी वारंटी है। अगर आप इसके रजिस्ट्रेशन करें तो इसके साथ 1 महीने ज़्यादा मिलते हैं।